الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام بزرگوں عزیز دوستوں اور ساتھیوں دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صحیح بات صحیح نیت کے ساتھ صحیح طریقے کے ساتھ اور ایسی بات جو ہمارے لیے مفید ہو ہمارے حالات کے مناسب ہو کہنے سننے کی اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے ابھی عصر کے بعد علماء کرام کی ایک مختصر سی تعداد مسجد میں تھی اور ان کے سامنے کچھ باتیں بے تکلفی کے ساتھ عرض کی گئی تھیں. ان میں سے ایک بات یہاں دہرانا چاہوں گا میں، امت کے جو کچھ حالات ہیں یہ حالات کام کے متقاضی ہیں، اور اس وقت ہم لوگ بیانات میں اور جلسوں میں اور سوشل میڈیا پر اور مختلف محاذوں پر ری ایکشن اور رد عمل ظاہر کرنے میں تو بڑے چست ہیں، لیکن جو کام کرنے کے ہیں اور جن کی ضرورت ہے ان کی طرف جیسا متوجہ ہونا چاہیے ویسا متوجہ نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو ایک عملی امت بنایا تھا، کام کرنے والی امت. حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کسی جگہ تحریر فرمایا ہے کہ صحابہ کرام کے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات روایات حدیث میں ملتے ہیں، مگر مجموعی طور سے دیکھا جائے تو ان سوالات کی تعداد بہت کم ہے. ایک نئی امت کے لیے رہنمائی کی اتنی ضرورت ہوتی ہے کہ اس سے بہت زیادہ سوالات ہونے چاہیے تھے، لیکن مجموعی طور پر دیکھا جائے تو سوالات کی تعداد کم ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کی جماعت ایک عملی جماعت تھی، باتیں کرنے والی جماعت نہیں تھی، کام کرنے والی جماعت تھی. اس کی مثال ایسی ہے جیسے ہمارے شہر حیدرآباد میں ایک محلے سے کسی کو مثلاً چار مینار جانا ہو، تو چونکہ یہاں کی مثال تو میں جانتا نہیں اس لیے اپنی مثال دے رہا ہوں، تو ایک آدمی اگر اپنے محلے میں اپنی جگہ پر بیٹھ کر پوچھے کہ بھئی مجھے چار مینار جانا ہے، راستہ بتاؤ، اور راستہ بتانے والا اس کو بتائے کہ دیکھو بھائی آگے سے جاؤ، دائیں مڑو، پھر بائیں مڑو، پھر فلاں چوراہا آئے گا، فلاں سگنل آئے گا، تو یہاں بیٹھے بیٹھے وہ آدمی بیسیوں سوالات کرے گا، لیکن وہی آدمی اگر چلنا شروع کر دے
और जिस कदम जिस मोड़ पर उसे पूछने की ज़रूरत आए वहाँ पर पूछ ले, तो सिर्फ दो तीन जगह पूछेगा और बाकी वो अपनी मंजिल पे पहुँच जाएगा। लेकिन जो अपनी जगह बैठे बैठे सवालात करेगा उसके पास सवालात की भरमार रहेगी मगर जाएगा नहीं, वो पहुँचेगा नहीं आसानी से मंजिल को। हमारी सूरत हाल ऐसी ही है, हम लोगों के पास बातें बहुत हैं, काम की जैसी ज़रूरत है वैसा काम हम नहीं कर रहे हैं। उलमा और ख़वास हों या अवामुन्नास हों, सबसे मेरी मुअद्दिबाना दरख्वास्त है कि जलसों को कोई लुत्फ़ व लज्ज़त का ज़रिया ना बनाएं, वक्त गुजारी का ज़रिया ना बनाएं। मैं आपसे सच अर्ज़ करता हूँ कि दिल उतर गया है जलसों से, बहुत से जलसों में जाने से गुरेज करना ही बेहतर मालूम होता है। मदरसे वाले भी जलसे करते हैं, बहुत बुलाते हैं मदरसे वाले, जलसे ज़बरदस्त करना चाहते हैं, काम अच्छा करना नहीं चाहते। कुछ अरसे से मैंने मदरसे वालों से ये कहना शुरू किया है कि ठीक है मैं जलसे में आऊँगा मगर आप अपने मदरसे के बच्चों की तिलावत की रिकॉर्डिंग मुझे भेज दीजिए पहले, फिर उसके बाद इंशाल्लाह जलसे में भी हाज़िरी का सोचूंगा। तो अजीब अजीब तजुर्बे सामने आते हैं। एक मदरसे वालों ने फ़ोन किया, सातवां जलसे खुमार बंदी है, लड़कियों को 10 खुमार फजीलत दी जा रही है। मैंने कहा भाई बुखारी तिरमिज़ी बड़ी किताबें हैं, मैं तो नूरानी कायदे का आदमी हूँ, बच्चियाँ कुरान शरीफ कैसा पढ़ती हैं वो मुझे भेज दीजिए, फिर उसके बाद मैं सोचूंगा जलसे में आना है नहीं आना। मदरसों का हाल ये है कि हमारी लड़कियों के मदरसों में हो सकता है आपके पास बहुत अच्छी होगी सूरत हाल, अल्लाह करे, मगर हम तो अपने अतराफ़ जैसे देख रहे हैं, मिसाल के तौर पे 5 साल तक बच्चियाँ एक मदरसे में पढ़ती हैं और उस मदरसे का खर्च फ़र्ज़ कीजिए कि सालाना 10 लाख रुपये हैं, तो 50 लाख रुपए खर्च हुए और उम्मत की बेटियों के 5 साल लगे, मगर वहाँ से पढ़ के निकलने वाली न तजवीद की मुअल्लिमा बनने के काबिल है न अरबी किताबों की मुअल्लिमा बनने के काबिल है। उसको मिन्हाज पढ़ाने के लिए कहा गया तो शरह पूछ रही है। और मैंने खुद देखा लड़कियों के मदरसों में कि उस्ताद के सामने खुद चूँकि पर्दा है उनके सामने खुद उर्दू शुरूहात रखी हुई हैं, ये क्या पढ़ाएँगे। तो मैं अर्ज़ करता हूँ भाई उम्मत के 50 लाख रुपए और उम्मत के 50 लाख से ज़्यादा कीमती उम्मत की उन बेटियों का 5 साल का वक्त है, नाज़िम मदरसा खुदा को क्या जवाब देगा कि इस 5 साल के अरसे में उम्मत के 50 लाख खर्च करके इन बेटियों के 5 साल लेके वो ना एक तजवीद की मुअल्लिमा दे सकता है ना आलिमियत की मुअल्लिमा दे सकता है। बाज़ मदरसे वालों से मैंने अर्ज़ किया कि भाई मैं साल भर खिदमत करने तैयार हूँ आपकी कि आपके मदरसे में तालीम कैसे बेहतर हो, तो वो बहुत सिफारिशें लगाते हैं कि भाई जलसे में आ जाओ। मैं कहता हूँ 1 घंटे के जलसे के लिए 1 दिन हमारा लगाना चाहते हो, हम काम के लिए 1 साल तैयार हैं, आपके साथ काम करने के लिए आप काम करने तैयार नहीं। ये मदरसों की एक मिसाल आ गई, मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ, इन्हें जलसे मकसूद नहीं है, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ। मदरसों की कामयाबी, हमारे बड़े भाई साहब मुद्दज़िल्लहु की एक बात हमारे भी मदरसों के काम के सिलसिले में हमारे बहुत काम आई, हमने उससे फ़ायदा उठाया कि जलसे और इश्तहार बच्चों को नहीं लाते, बच्चे बच्चों को लाते हैं। जो मदरसा अच्छा चलता है तो वहाँ बच्चे बच्चों को लाते हैं, जलसे इश्तहार बच्चों को नहीं लाते। तो गर्ज़ यह कि मेरे दोस्तों एक अमली उम्मत जो है कव्वाल बन गई है, जलसे बड़े बड़े हैं लंबे लंबे हैं बातें बड़ी बड़ी हैं। इस उनवान पे भी मैंने अर्ज़ किया कि भाई अब हम बहुत चीखेंगे चिल्लाएंगे अपना दर्द जाहिर करेंगे रोना रोएंगे, भाई क्या होने वाला है इससे, कुछ करना है या जलसे करके बेवा के रोने की तरह रोना रोना है सिर्फ, या कुछ अमली काम करेंगे। मेरे दोस्तों बहुत फिक्र की ज़रूरत है। एक बात और मैंने सुनाई थी कि 2014 के इलेक्शन के बाद बहुत फिक्र थी
कि भाई उम्मत के लिए कोई लाहे अमल होना चाहिए, तो जो भी उलमा मिल रहे थे जिनसे हमारा बेतकल्लुफ़ी का ताल्लुक़ है, उम्र में ज़्यादा बड़े नहीं हैं, वो हम उनसे सबसे अर्ज़ कर रहे थे कि मौलाना कोई ऐसी शक्ल हो, कुछ लाहे अमल हो, जलसे सब कुछ हो रहे हैं मगर दुश्मन अपना टास्क पूरा कर रहा है, अपना हदफ अपना मकसद हासिल कर रहा है और हमारा ग्राफ रोज़ बरोज़ नीचे आता जा रहा है, नाकामियाँ मुसलसल एक के बाद एक नाकामियाँ हैं। इसी दौरान मौलाना खालिद बेग नदवी साहब हैदराबाद तशरीफ़ लाए थे, एक स्कूल को जा रहे थे, गाड़ी में बैठे हुए थे, मैं उनसे भी यही बात कहने लगा, सबसे कह रहा था उस वक्त, मैं उनसे भी कहने लगा तो मौलाना ने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, मुझसे एक तंजीम का नाम लेकर के पूछा जिस तंजीम का इस वक्त इस मुल्क में सबसे ज़्यादा असर और रसूख चल रहा है हमारे बिरादरान वतन की, उस तंजीम का नाम लेके मुझसे पूछा कि मौलाना हैदराबाद में या तेलंगाना आंध्र प्रदेश में उस तंजीम का सदर कौन है, आपको नाम मालूम है क्या? तो मैंने कहा नहीं मालूम मुझे, ना हैदराबाद के सदर का नाम मालूम है ना तेलंगाना आंध्र के सदर का नाम मालूम। कार में जितने बैठे हुए थे, एक साहब अंग्रेज़ी ज़बान के माहिर हैं, ताजिर हैं, LLB हैं, उनसे पूछा गया, उन्होंने भी कहा नहीं मालूम। एक साहब लंदन से जर्नलिज़म का सहाफ़त का कोर्स किए हुए, उनसे पूछा गया, उनको भी नहीं मालूम। सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे, उनसे पूछा गया, उनको भी नहीं मालूम। फिर मौलाना ने कहा कि आप जाके पूछ लीजिए, उस तंजीम के कौमी सदर का नाम भी बाज़ वजूहात से बाहर आ गया है, वरना वो भी बाहर नहीं आता। बाकी आप अच्छे अच्छे पढ़े लिखों से पूछ लीजिए, बहुत कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे, शायद उंगलियों पे गिने जाने वाले, जिनको उस तंजीम के शहर के या रियासत के सदर का नाम मालूम होगा, बाकी किसी को उनका नाम मालूम नहीं है। वो ऐसे लोग हैं जो काम में यकीन रखते हैं, और हम ऐसे लोग हैं जिनको नाम की फ़िक्र है, जलसे में हमारा नाम हो, इश्तहार में हमारा नाम हो, होर्डिंग पे हमारा नाम हो, बैनर पे हमारा नाम हो, जलसे में हमें बुलाया जाए। मौलाना कहने लगे कि हम उस कौम का क्या मुकाबला कर सकते हैं। पड़ोसी मुल्क के एक वाइज हैं, अगरचे वो एक दूसरे मकतबे फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं मगर बिलुमूम इस्लाही और अच्छे बातें करते हैं। एक मरतबा एक क्लिप आया उनका, उन्होंने कहा कि भाई हम लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि हम अमेरिका का ऐसा कर लेंगे और फलां का ऐसा कर लेंगे। वो कहने लगे हम उनका क्या मुकाबला करेंगे, हमारे और उनके दरमियान इतना बड़ा फ़र्क हो गया अखलाकी और तमद्दुनी एतबार से, हम उनका क्या मुकाबला कर सकते हैं। हमारी सूरत हाल तो ये है कि हमारे बैतुल खला के लोटे को भी चोरी से बचाने के लिए जंजीर से बांधना पड़ता है, और सबील के पानी के गिलास को भी जंजीर से बांधना पड़ता है। जिस कौम के बैतुल खला के लोटे की हिफाजत के लिए जंजीर बांधने की ज़रूरत पड़े और सबील के पानी के गिलास को जंजीर बांधने की ज़रूरत पड़े, वो कौम क्या मुकाबला कर सकेगी उन कौमों से जो तमद्दुन में हमसे बहुत आगे बढ़ चुके हैं, बहुत आगे बढ़ चुके। आज भी मायूसी की ज़रूरत नहीं है, मायूसी का कोई सवाल नहीं है, और ख़तरा दीन को नहीं है, ख़तरा ख़ानदानी मुसलमानों को है। अल्लाह मेरी आपकी हमारी नस्लों की सबकी हिफाजत फरमाए, अल्लाह माफ़ फरमाए। اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك। मसला दीन का नहीं है, मसला नाम निहाद ख़ानदानी मुसलमानों का है। तो गर्ज़ ये कि मेरे दोस्तों, एक ऐसे वक्त में जबकि दुश्मन हरकत व अमल में मशगूल है, हम जलसों में मशगूल हैं, हमारे जलसे हमारे काम को बना नहीं सकते, हमारी बिगड़ी को बना नहीं सकते, हमारी सूरत हाल को तब्दील कर नहीं सकते। इस उनवान पर अभी एक आध हफ्ता पहले ही हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्ला रहमानी साहब दामत बरकातुहुम ने जुमा में मज़मून तहरीर फरमाया अखबार में, और उसमें मौलाना ने इसके लड़कियों के इर्तिदाद के तीन बुनियादी असबाब ज़िक्र फरमाए। मौलाना ने पहला सबब ज़िक्र फरमाया तरबियत की कमी, दूसरा सबब ज़िक्र फरमाया मखलूत तालीम, और तीसरा सबब ज़िक्र फरमाया शादियों का महंगा और दुश्वार होना। बिल्कुल हज़रत की बातें बजाएं, उसी की रोशनी में उसी दिन जुमा को मैंने भी चंद बातें अर्ज़ की हैं, व्हाट्सएप वगैरह पर होंगी,
थोड़ी सी मैंने तरमीम करते हुए उसमें तगय्युर करते हुए मैंने कहा कि इसको मैं इस तरह से भी अर्ज़ कर सकता हूँ कि एक है घरेलू तालीम व तरबियत और एक है स्कूलों और तालीम गाहों की तालीम व तरबियत और तीसरी चीज़ है शादियों का महंगा और दुश्वार होना। अब जो असबाब हैं उन असबाब का हल करना है आपको। आप हल नहीं करेंगे, जलसे करेंगे, जलसों से कुछ होने वाला नहीं है। घरेलू तालीम व तरबियत के लिए सबसे बुनियादी चीज़ माओं का तरबियत याफ्ता होना है। लेकिन इस वक्त मुस्लिम माशरे का सबसे बड़ा मसला ये है, हम जब अमली ज़िंदगी में पढ़ लिख के आए थे और इमामत में तदरीस में मशगूल हुए थे अमली ज़िंदगी में, तो जो मामलात उमूमन सामने आते थे घरेलू झगड़ों के, तो उसमें आम तौर पर लड़के की लड़के वालों की ज़्यादतियाँ होती थीं। लेकिन अब इधर 20-25 साल के अरसे में ऐसा माकूस इनकलाब है कि अब जो झगड़े पेश आ रहे हैं उसमें लड़के या लड़के वालों के जुल्म के वाकयात बहुत कम हैं। नहीं है, नहीं बोल रहा हूँ मैं, बहुत कम हैं। अब ज़्यादातर वाकयात वो हैं जिसमें लड़की वालों का जुल्म और लड़की की ज़्यादती है। हमारी बच्चियों की तरबियत इतनी बिगड़ गई है। टीवी का एक नुकसान जो आम तौर पर लोगों के सामने अब वाज़ है, जब हम शुरू में आए थे पढ़ के तकरीर करते थे तो बहुत से समझदार बड़े लोग मिलते थे हमको, मौलाना आपको नहीं मालूम वोट तकरीर कर रहे हैं आप टीवी के ख़िलाफ़, मगर उसके बग़ैर काम नहीं चलता, बहुत ज़रूरी है, ऐसा है वैसा है बोलते थे। मगर आज कोई बोलने वाला नहीं है, क्योंकि उसका जो नुकसान है वो अब लोगों के सामने बिल्कुल वाज़ है। बेहयाई का नुकसान बिल्कुल 2 और 2 4 की तरह वाज़ है। मगर एक और बदतरीन नुकसान आपको बताऊँ, वो नुकसान है हिर्स का। हिर्स आज हमारी बच्चियों को जो चीज़ बर्बाद कर रही है और हमारी औरतों को जो चीज़ बर्बाद कर रही है वो हिर्स है। और ये नुकसान बेहयाई के नुकसान से कुछ कम नहीं है। ये बेहयाई के इंतहाई संगीन रास्तों पर डालने वाला मर्ज है। ये जो टीवी पर इश्तहारात देखते हैं, जो मॉडलिंग होती है, जो फिल्में देखते हैं, सीरियल देखते हैं, इसके ज़रिए से कपड़ों का शौक़, चीज़ों का शौक़, फ़ोन का शौक़, जूतों का शौक़, बर्तनों का शौक़, फर्नीचर का शौक़, एक एक चीज़ का शौक़ इस कदर गालिब आ गया, शरीफ घरों के बच्चे मोबाइल चोरी करते हुए पकड़े जाते हैं, साइकिल चोरी करते हुए पकड़े जाते हैं, बाइक की चोरी में पकड़े जाते हैं। क्यों पकड़े जाते हैं? उन बच्चों को शौक़ लग गए हैं। जैसे वो बच्चों को लग गए हैं, ऐसे ही हमारी बच्चियों को लग गए हैं, हमारी औरतों को लग गए हैं। तो अब हमारी औरतों की सूरत हाल ऐसी है कि अब हमारी औरतें अपने बच्चों की तरबियत नहीं करती हैं। अब हमारे बच्चे या तो स्कूलों के हवाले हैं या टीवी के हवाले हैं, दोनों में से किसी के हवाले हैं। अब हम चाहते हैं कि हम अपनी नस्ल को बचाएँ, तो हमें सबसे पहला काम अपने तालीमी इदारों को कायम करना है, नीचे से लेके ऊपर तक। मैं दूर की बात नहीं कर रहा हूँ, हम जहाँ काम करते हैं जा रहे थे, खुद वहाँ की सूरत हाल ऐसी है कि एक मस्जिद है बिल्कुल हमारे करीब, उस मस्जिद से लगा हुआ स्कूल है, उसमें 95% बच्चे मुसलमान हैं। और वहाँ पर आप स्कूल के सामने से गुजर जाइए तो घंटों म्यूज़िक की आवाज़ आएगी। हम 3 साल के बच्चे को ले जाके स्कूल के हवाले कर देते हैं और वो स्कूल उनको वो कल्चर सिखा रहा है जो बेहयाई वाला कल्चर है। हमारे बच्चे जुमा नहीं पढ़ सकते। हमारे करीब में एक स्कूल में, स्कूल की इमारत एक मुसलमान की, बहुत मालदार और बहुत बासर आदमी शहर के, कितने बासर तफसील बोलना मेरे लिए मुमकिन नहीं है क्योंकि निशानदेही हो जाएगी। और उस स्कूल में जो बच्चे पढ़ते हैं, मुझसे खुद एक बच्चे ने कहा कि हमारे स्कूल में अगर 2 सेक्शन हैं और 70 बच्चे हैं तो उसमें से 65 बच्चे मुसलमान हैं, मगर स्कूल में जुमा पढ़ने का परमिशन नहीं है। कुछ लोग नुमाइंदगी करने के लिए गए लेडी प्रिंसिपल के पास कि भाई इन बच्चों को बाहर जाने की नहीं, सिर्फ अंदर आधा घंटा नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दो। मगर उस खातून ने कहा कि नहीं,
ये तालीम का मंदिर है, आप इसमें दूसरी चीज़ें मत लाइए। हालांकि ये उन लोगों का झूठ है बिल्कुल, वो तालीम के नाम पर बहुत सी गलत चीज़ें थोप रहे हैं, हमारे बच्चों को उसमें मुब्तला कर रहे हैं, मगर वो ऐसा कहने लगी। खैर, आगे की एक बात है जो बहुत संगीन है। उस औरत ने फिर ये कहा, उस स्कूल का नाम गैर मुस्लिमों वाला ही नाम है। उस औरत ने फिर उसके बाद जो बात कही वो ये है, उसने कहा कि हमारे स्कूल जब पुराने शहर में यानी मुसलमानों के इलाके में कायम हो रहे थे, वो चेन है स्कूल्स की, बहुत सारे स्कूल हैं उनके, तो उसने कहा कि जब पुराने शहर में हमारे स्कूल कायम हो रहे थे तो हमें डर था कि पता नहीं वहाँ पर हमको बच्चे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, लेकिन आज हज़ारों बच्चे पुराने शहर में मुस्लिम आबादियों में हमारी स्कूलों में मौजूद हैं। आज तक कोई पुराने शहर में जुमा के वास्ते पूछने के लिए नहीं आया, आप यहाँ पूछने के लिए क्यों आ रहे हैं? आप बताइए कौन जिम्मेदार है, किसको बोलेंगे आप? आप हिंदू तंजीमों को गालियां देंगे? आप किसी पार्टी को बुरा बोलेंगे? आपके अंदर खुद इतनी बेहिसी है, आपको कोई परवाह नहीं है। मैं कहता हूं, एक बाप अपने बच्चे को किसी ऐसे स्कूल में जहां पर गैर इस्लामी और गैर इंसानी और बेहयाई वाला कल्चर है वहां ले जाके दाखिल करता है, बल्कि अब तो शिर्क और बुतपरस्ती वाला कल्चर है वहाँ ले जाके दाखिल कर रहा है, नर्सरी में दाखिल कर रहा है, और वो स्कूल टेंथ तक है, तो एक बाप बहुत मोटी फीस देकर बेक जुम्बिश कलम वो फैसला कर रहा है, स्कूल नहीं कर रहा है, वो ये फैसला कर रहा है कि मेरा बच्चा 13 साल तक जुमा उसी दिन पढ़ेगा जब स्कूल को छुट्टी होगी। स्कूल वालों ने नहीं किया है फैसला, फैसला बाप ने किया है, मोटी फीस दे के किया है, लाखों रुपए का डोनेशन दे के किया है उसने। उसने तय किया कि इस स्कूल में 10th तक पढ़ाऊंगा मैं, और नर्सरी में दाखिल किया, तो उसने खुद फैसला किया है 13 साल के लिए कि मेरा बच्चा जुमा उसी दिन पढ़ेगा जब स्कूल को छुट्टी होगी, अगर तौफीक हो गई तो पढ़ लेगा, नहीं तो कोई परवाह नहीं। कमाने वाला बन जाए मेरा बच्चा, मुसलमान बने न बने मुझे परवाह, नऊज़ु बिल्लाह उसकी नहीं। कौन जिम्मेदार है? दूसरे जिम्मेदार? कोई जिम्मेदार नहीं है, हम जिम्मेदार हैं। तो ये जो तालीम और तरबियत का काम है, चाहे घर की तालीम और तरबियत हो, चाहे तालीम गाहों की तालीम और तरबियत हो, उसको अगर हमको सही रुख पे लाना है तो जब तक हम अपने तालीमी इदारों का काम नहीं करेंगे ये काम होने वाला नहीं है। हजरत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके नाम से आज का कैंप भी था आपका, हजरत मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह का एक मज़मून है, अभी फ़ोन से निकाल के सुनाऊंगा आपको तो देर हो जाएगी। 1974 में 1974 में हजरत एक बैरूनी दौरे से वापस आए थे, उस वक्त हजरत से किसी ने पूछा, हजरत ने फरमाया, हजरत के मवाइज में है, वो मध्य प्रदेश वगैरह के इलाके में हजरत के बयान थे उसमें, हजरत ने फरमाया कि अगर कोई हमसे ये पूछे कि मैं कोई कार्य खैर करना चाहता हूँ क्या करूँ, तो हम उससे कहेंगे कि एक स्कूल कायम करो, स्कूल कायम करो। और अगर कोई कहे कि भाई कहाँ इस चक्कर में पड़े हुए हो, मस्जिद में एक मीनार है, एक मीनारा और बना दो, मस्जिद में हौज बना दो, कोई लंगर खाना कायम कर दो, कोई मुसाफिर खाना कायम कर दो, तो भी मैं आपसे कहूँगा कि आप स्कूल कायम कीजिए। मौलाना हजरत ने फरमाया, मैं मदरसे का आदमी हूँ, मदरसे की अहमियत को जानता हूँ, लेकिन हर ख्वाहिश पूरी नहीं होती, हर बच्चा मदरसा नहीं आ सकता, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आप कोई कार्य खैर करना चाहते हैं तो आप स्कूल कायम करें। फिर हजरत का लंबा मज़मून है। तो मेरे दोस्तों, हजरत ने उस वक्त फरमाया था 1974 में, आज भी अगर हम चाहते हैं हमारी नस्ल बचे और हम कोई मजबूत काम करें, तो हमें ये फैसला करना है कि हम अपने तालीमी इदारे कायम करेंगे, अपना पेट काटेंगे और अपने बच्चों को पढ़वाएंगे। अभी मैं परसों एक हैदराबाद की सलम बस्ती में था, वहाँ भी सुना रहा था, हो सकता है आपको भी आपके हालात के एतबार से कुछ काम की हो। हमारे हैदराबाद में और अतराफ़ में गैर मुस्लिमों में वो लोग जो पसमानदा ज़ात के समझे जाते थे,
چھوٹی ذات کے سمجھے جاتے تھے. آج عصری تعلیم میں وہ مسلمانوں سے بہت آگے بڑھ گئے ہیں اور مسلمان ان سے بہت پیچھے ہیں. ایک مرتبہ ایک ہوائی اڈے پر اترا میں, چھوٹا سا ایئرپورٹ تھا وہ, تو ایک مولانا جو لینے آئے تھے, جب میں باہر نکلا تو وہ بہت خوشی سے بولنے لگے. وہ دیر سے میرے انتظار میں تھے, پھر گاڑی میں بٹھایا, کہنے لگے مولانا آپ آئے تک جب سے بیٹھ کے یہاں بات کر رہا تھا میں, اور یہاں پر جو باہر 40 مسلمان ڈرائیور ہیں یہاں پہ, تو میں نے خاموشی اختیار کی. پھر میں نے ان سے کہا مولانا جو چیز آپ خوشی کی سمجھ رہے ہیں وہی چیز تو ہمارے لیے غم کی ہے. مسلمان بس اوبر اولا اور آٹو ڈرائیور بننے کے کام کا رہ گیا ہے. آپ نے یہ نہیں بتایا ایئرپورٹ میں اندر کتنے مسلمان ہیں. جن لوگوں کی بستیاں گاؤں میں بالکل الگ ہوتی تھیں, بالکل اچھوت تھے, آج وہ تعلیم کے اعتبار سے مسلمانوں سے آگے بڑھ گئے ہیں. غیر مسلموں کی بستیوں میں لے جا سکتا ہوں میں حیدرآباد میں, میں کہتا ہوں میں حیدرآباد کے اطراف بالکل پسماندہ ذات کے غیر مسلموں کی بستیوں میں لے جا سکتا ہوں جہاں پر 99% بچے اسکول کی تعلیم پا رہے ہیں, اور مسلمانوں کی ویسی بستیوں میں ہم لوگ کامیابی سے مدرسہ بھی نہیں چلا سکتے. تجربے کر کے بول رہا ہوں آپ کو میں. مسلمان اتنا پسماندہ ہے کہ کچھ پوچھئے مت. آپ دنیاوی اعتبار سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, آپ اپنی نسل کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں آنے والی, تو آپ کو اپنی تعلیم گاہیں قائم کرنا ہے. عصری تعلیم گاہوں میں صرف مخلوط تعلیم نہیں, پورا تعلیم کا سسٹم ایسا ہے جو انسان کو ملحد اور بے دین بنا دیتا ہے. اور اب تو دھڑلے سے شرک کے کام ہمارے بچوں سے کرائے جا رہے ہیں. میں ایسی ادھر ادھر کی باتیں نہیں کر رہا ہوں آپ سے, جن سے سنا راست انہی کی باتیں سنا رہا ہوں. ایک حافظ صاحب نے مجھ سے کہا, میں اسکول کے سامنے سے گزر رہا تھا, میرا بچہ گنیش کے منڈپ کے سامنے بیٹھا ہوا تھا اسکول میں. میں نے جا کے اسکول والوں سے حجت کی, ان لوگوں نے خیر معافی آفی چاہی, بہت گڑبڑ ہوئی, مگر ایسا جا کے دیکھنے والا کوئی اکاد ہے. ایک حافظ صاحب کا سنا رہا ہوں, دوسرے ان کے بچے کو ایک ایسا ہی مشرکانہ کردار دیا گیا سالانہ پروگرام میں, وہ گئے بحث کرنے کے لیے, بحث کی, اس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے بچے کو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن اس خاتون نے یہ کہا آپ کے جیسے ایک آدھ آتے پوچھنے کے لیے, ہزاروں بچے آپ کے ہمارے پاس ہیں, ان کے ماں باپ پوچھنے کے لیے نہیں آتے ہمارے پاس, ہم جیسا چاہیں ان کو ڈھال دیتے ہیں, ان کو ڈھال. تم میرے دوستو قربانی دو. میرے گھر میں ایک مرتبہ ایک عورت کام کرنے والی آئی, کئی برس پہلے کی بات ہے, اس وقت 700 روپے کی قیمت تھی, اب نہیں ہے, 15 سال ہو گئے ہوں گے تقریباً. آ کے بولنے لگی میرا شوہر کماتا ہے, گھر چلانے کے لیے مجھے کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے, مگر میرا بچہ ایک اسکول میں پڑھتا ہے اچھے, اور 700 روپے اس کی فیس ہے, میں صرف اس کی فیس کے لیے ایک گھر میں کام کرتی ہوں. ہمارے گھر میں کثرت کے ساتھ آندھرا کی عورتیں کام کرتی ہیں, جتنی عورتیں کام کرنے کے لیے آئیں ان سب کے بچے بہت اہتمام سے تعلیم حاصل کرتے ہیں, جبکہ مسلمانوں کی بستیوں کی صورتحال اس کے برعکس ہے, اس کے برعکس ہے. تو تعلیم بھی نہیں ہے, اور تعلیم کے لیے جو ماحول ہونا چاہیے ایک مسلمان کے لیے وہ ماحول بھی نہیں. اس لیے میرے دوستو تقریر بہت کی جا سکتی ہے, بہت کچھ باتیں کی جا سکتی ہیں, بڑی پرجوش باتیں ہو سکتی ہیں, مگر اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں, آپ کو کچھ کرنا ہے تو آپ کریے, آپ اپنے اسکول قائم کیجیے, اپنے ادارے قائم کیجیے. ناندیڑ میں مثال کے طور پہ مسلمانوں کا ماحول ہے, ٹھیک ہے ایک حد تک ماحول ملا ہوا ہے, تھوڑا سا فاصلے پہ جائیے آپ قصبات کی جو لڑکیاں ہیں مسلمان لڑکیاں, تو وہ کہاں جاتی ہیں پڑھنے کے لیے؟ سرکاری اسکول جاتی ہیں. سرکاری اسکولوں میں اگر وہ پہلی جماعت سے پڑھ رہی ہیں مثال کے طور پہ 10ویں جماعت تک, تو 10 سال تک غیر مسلم لڑکوں سے روزانہ آمنا سامنا ہیلو ہائے ہوتا ہے, ہوتا ہے. اس ماحول میں رہنے والی جو بچی بچ کے آ گئی تو ہمیں خوشگوار حیرت ہے کہ بچ کے آ گئی, اور جو غلط رخ کے اوپر چلی گئی تو ہمارے لیے کوئی تعجب کی بات نہیں ہے, کوئی تعجب کی بات نہیں ہے.
ऐसे हालात आते रहते हैं सामने। एक फ़ोन आया, एक बच्ची चली गई कुछ पढ़ने के लिए, बताइए। मैंने कहा तफसील तो बताओ, तो कहा कि उस लड़की का रिश्ता तय हो चुका था अच्छी जगह पे, मगर फिर भी लड़की उसके बावजूद घर से भाग गई। मैंने कहा किसके साथ गई? कहा स्कूल के एक साथी के साथ। तो मैंने कहा कहाँ पढ़ती थी? तफसील पूछी मैंने, बस इसी किस्म के हालात थे। मैंने कहा इतने बरस तक वो जाती रही लड़की, और उसके बाद अब वो किसी के साथ भाग गई है, जहाँ रिश्ता हुआ था उनको भी ये पता लग गया। अब उस बच्ची को बुला के करोगे क्या? अब तो कोई रिश्ता भी नहीं करेगा उससे, अब तो बस दुआ करते रहो। उसके लिए वजीफे अजीफे पूछने से कोई फ़ायदा नहीं। हमारे हज़रत मुहीउस्सुन्ना रहमतुल्लाह अलैह टीवी के मुतालिक फरमाते थे कि ये सांपों का पिटारा है और इसका जहर कुत्ते का जहर है। सांप का जहर नहीं फरमाया हजरत ने, कुत्ते का जहर फरमाया। भाई सांप का जहर भी तो बहुत खतरनाक होता है कि नहीं? लेकिन हजरत ने फरमाया ये सांपों का पिटारा है और इसका जहर कुत्ते का जहर है। क्यों? सांप किसी को काट ले तो चंद घंटों में मौत हो जाती है अगर इलाज ना हो। लेकिन कभी आपने सुना कि किसी को कुत्ते ने काटा और वो मर गया? नहीं होता ना। कुत्ता काटा मर गया, ऐसा होता है क्या? मगर फिर सांप के बजाय कुत्ते के जहर से क्यों तशबीह दे रहे? सांप का ही जहर बोलना चाहिए, सांपों का पिटारा है और उसका जहर सांप का जहर है। मगर फरमाया नहीं, सांप का नहीं, उसका जहर कुत्ते का जहर है। क्यों? इसलिए कि कुत्ते के जहर की एक खासियत है, वो खासियत यह है कि अगर उसका इलाज न किया जाए, पेट में 10-10 इंजेक्शन न लिए जाएं, तो वो जहर कब असर दिखाएगा इसका कुछ पता नहीं है। 10 साल के बाद दिखाएगा, 40 साल के बाद दिखाएगा, शादी होने के बाद जाएगी भाग के, बच्चे होने के बाद जाएगी भाग के, वो जहर कब असर दिखाएगा नहीं मालूम है। और जब वो जहर असर दिखा देगा उसके बाद फिर कोई इलाज दुनिया के अंदर नहीं है उसका। अगर किसी का इलाज वक्त पे नहीं हुआ और कुत्ते का जहर जाहिर हो गया उसका असर 40 बरस के बाद भी, तो वो कुत्ते की तरह हाथ पैर टेक के चलना शुरू कर देगा, भौंकना शुरू कर देगा, जबान लटका देगा, फिर कमरे में बंद करके खाना डालो और मरने का इंतजार करो। इसके सिवा कोई इलाज नहीं है, कोई दवा नहीं है। बस यही हाल इसके जहर का है। और मेरे दोस्तों, बहुत लंबे अरसे से एक उनवान पे मैं गुफ्तगू करता रहा हूं कि दुश्मन का जो मैदान है, इराक, अफगानिस्तान, बहुत से मैदान थे उस वक्त, तो मैं कहता था इसमें से कोई मैदान नहीं है। दुश्मन जो लड़ाई लड़ रहा है हमसे, उसके दो मैदान हैं, एक तालीम, दूसरे मीडिया। मैं आपके सामने मज़ेदार तकरीर नहीं करना चाह रहा हूँ, आपको अगर समझ में आए तो नोट कीजिए, काम की बातें। दो मैदान हैं, इराक नहीं है मैदान, अफगानिस्तान नहीं है मैदान, दो मैदान है जहां दुश्मन हमको नुकसान पहुंचा रहा है। अगर किसी जगह पर गोला बारी होती है, बंदूकें चलती हैं, बम बरसते हैं, तो कोई बात नहीं है, जीते हैं तो गाजी हैं और मरते हैं तो शहादत की मौत मरते हैं। और जहां ऐसे हालात पेश आते हैं तो वहां पर ऐसा भी होता है कि मुसलमान को मुसलमान कर दिया तूफान मगरिब ने, उससे कुछ नहीं होता, वो नुकसान नहीं है बड़ा, उससे कहीं ज्यादा खतरनाक नुकसान वो है कि बज़ाहिर मुसलमान बन के जी रहे हैं मगर अंदर इस्लाम और ईमान नहीं है। और ये मैदान कौन सा है? ये तालीम और मीडिया का मैदान। तो जो जहर आज स्कूलों की तालीम की किताबें भी, मजामीन भी, मैं उनकी भी बात कर रहा हूं, मौलाना खालिद बेग नदवी साहब जो इस मामले में माहिर हैं, उन्होंने हैदराबाद में एक प्रेजेंटेशन उन्होंने पेश किया था जिसमें बताया था उन्होंने कि बाज़ किताबें वो हैं जिनमें आपको मूर्तियों की तस्वीरें नज़र नहीं आ रही हैं, तो आप बड़े मुतमईन रहते हैं कि ये किताबें अच्छी हैं हमारे वास्ते, और जिन किताबों में मूर्तियों की तस्वीरें दिख रही हैं आप बोलते हैं ये ख़राब किताबें हैं। मौलाना ने कहा मेरे नज़दीक ये जिसमें तस्वीरें आपको नज़र नहीं आ रही हैं ये ज़्यादा ख़तरनाक हैं, क्योंकि जिसमें बुत परस्ती है उसमें कम अज़ कम खुदा का इकरार तो है शिर्क के साथ,
لیکن جو دوسری کتابیں ہیں اس کے اندر الحاد یعنی خدا کا انکار اور خدا بیزاری ہے. خود نصاب اور نظام میں یہ زہر سمو دیا گیا ہے, اس سے الحاد پیدا ہوگا, الحاد پیدا ہوگا. تو پورا تعلیم کا نظام ہی ایسا ہے. ہم اس زہر سے اپنے بچوں کو اگر بچانا چاہیں تو ہمیں قربانی دینا پڑے گا. عام طور پہ مسلمانوں کی صورتحال ایسی ہے, ان کے پاس شادیوں میں خرچ کرنے کے لیے پیسہ ہے, چھلے چھٹی کے لیے پیسہ ہے, باجے گاجے کے لیے پیسہ ہے, اسراف کے لیے پیسہ ہے, تعلیم کے لیے پیسہ نہیں ہے. مدرسے. اور اب دوسری بات پہ کچھ تھوڑی سی گفتگو کر کے اپنی بات پوری کروں گا. شادیاں, شادیوں کا دشوار اور مہنگا ہونا. مجھے ناندیڑ کے زیادہ تفصیلی حالات تو معلوم نہیں ہیں, باقی حیدرآباد کے مقابلے میں آپ لوگ غنیمت ہوں گے, اللہ کرے کہ غنیمت رہیں اور بہتر ہوں حالات آپ کے. لیکن یہ شادیاں جو ہیں, ان شادیوں کے معاملے میں بھی کچھ انقلابی کام کرنے کی ضرورت ہے. جو جہیز کی رسم ہے اور لین دین کا رواج ہے, یہ خوشی سے کے نام پر برابر جاری ہے. ایک بزرگ نے ایک مثال دی کہ کاغذ کا ایک گول رول لپٹا ہوا لائیں آپ بازار سے, آپ اس کو کھول کے یوں یوں کرتے رہیں کبھی سیدھا نہیں ہوگا. اس کو سیدھا کرنا ہے تو کیا کرنا ہے, ایک مرتبہ اس کو الٹے رخ پہ موڑنا ہے, پھر کھولنا ہے, تب جا کے وہ سیدھا ہوگا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ آپ نے کاغذ لایا لپٹا ہوا رول, آپ کھول کے یوں کرتے رہیے, آپ کتنی دیر کرتے رہیے وہ سیدھا ہونے والا, اس کو سیدھا کرنا ہے تو کیا کرنا ہے, الٹے رخ پہ موڑنا ہے. کون سا نکاح سنت کے مطابق اور شرعی نکاح ہے؟ کیا معیار ہے کسی نکاح کے شرعی اور مسنون ہونے کا؟ ٹھیک ہے, مسجد کی سنت سنت ہے, میں انکار نہیں کر رہا ہوں اس کا, جمعہ کی سنت کا انکار نہیں کر رہا ہوں, خطبے کے سنت ہونے کا انکار نہیں کر رہا ہوں, مگر میں آپ کو اصل معیار بتا رہا ہوں جو شرط اور فرض کے درجے میں ہے. جس نکاح میں لڑکی والوں پر جتنا کم بوجھ ڈالا جائے اتنی سنت کے مطابق ہے, جتنا زیادہ بوجھ ڈالا جائے اتنی سنت کے خلاف. یہ میٹر ہے, آپ اس سے ناپ لیجیے. جس نکاح میں لڑکی والوں پر جتنا کم بوجھ ڈالا جائے اتنی سنت کے مطابق, جتنا زیادہ بوجھ ڈالا جائے اتنی سنت کے خلاف. حرم شریف میں ایک نکاح تھا, میں نے عرض کیا کہ بھائی حرم میں نکاح کرنے سے بڑھ کے اہم بات یہ ہے کہ جس سرزمین پہ تم نکاح کر رہے ہو اس سرزمین پہ کوئی ایک لڑکی بھی اپنا پلنگ بستر لے کے نہیں جاتی ہے. میں نے جدہ میں دینی بات سنائی, میں نے عرض کیا کہ آپ حضرات 20-20 برس سے جدہ میں ہیں, ریاض میں ہیں, دمام میں ہیں, کوئی ایک آدمی کھڑے ہو کے بتائے مجھے کہ اس 20 سال کے عرصے میں اس نے کوئی ایک لڑکی ایسی دیکھی ہو جو اپنا پلنگ بستر لے کے شوہر کے گھر گئی ہو, ایک بتا دو مجھے, ایک بتاؤ مجھے, نہیں بتا سکتا کوئی. اچھا اب لوگ کہتے ہیں کہ ارے بھائی خوشی سے دینے میں کیا ہے. دیکھو معاشرے میں, بات غور سے سنو, میں انشاءاللہ کام کی باتیں کر کے ختم کر دوں گا جلدی انشاءاللہ. معاشرے میں 3 قسم کے لوگ ہیں. ایک بہت مالدار لوگ ہیں جن کے پاس اتنا مال ہے کہ ان کو خرچ کرنے میں کوئی تکلیف نہیں ہے, بلکہ وہ تو اپنی شان دکھانے کے لیے انتظار میں ہیں کہ جب ایسا موقع آئے گا تو خوب خرچ کر کے اپنی شان دکھائیں گے, ان کا کوئی پرابلم نہیں ہے. معاشرے میں ایک طبقہ ایسے غریب لوگوں کا ہے جو لوگوں سے مدد حاصل کرتے ہیں, چندہ کرتے ہیں, یا خاندان میں بول بتا کے جمع کر لیتے ہیں کہ امریکہ میں ہے سو والے کو بولو, سعودیہ میں ہے سو والے کو بولو, کوئی 25 بھیجا, کوئی 50 بھیجا, اور سب ملا کے ایسی شادی کرتے ہیں کہ میرے جیسے بہت سے لوگ ویسی شادی نہیں کر سکتے. مگر معاشرے میں اصل مسئلہ ہوتا ہے مڈل کلاس کے ان متوسط لوگوں کا, کہ جن کے پاس نہ اتنا پیسہ ہے کہ مال خرچ کر سکیں, نہ وہ کسی سے سوال کر سکتے ہیں اور بھیک مانگ سکتے ہیں. فرض کرو میں ایک ایسی ہی لڑکی کا باپ ہوں,
मैं अपनी बच्ची की शादी के लिए फर्नीचर ख़रीदने के लिए बाज़ार गया और ये सोच के गया कि मैं 60-70 हज़ार रुपये का फर्नीचर ख़रीद लूँगा। नांदेड़ के बाज़ार में गया, औरंगाबाद गया, और मेरे साथ लड़के वाला कोई नहीं है, आपके जैसे मेरे दोस्त रिश्तेदार मेरे साथ हैं। मैंने जाके 60-70 हज़ार का एक फर्नीचर मुंतखब किया, मगर आप जो मेरे दोस्त और रिश्तेदार हैं, आप मेरे को बोलने लगे ये ज़रा पुराना हो गया, अब 1-1.25 लाख रुपए वाला जो है वो ले लो, इसलिए कि लड़की का मसला है, एक मरतबा शिकायत होगी तो ज़िंदगी भर असर रहेगा, लिहाजा तुम वो ले लो। तो मैं बोलता हूँ नहीं भाई, मेरा हिसाब किताब सब बराबर हो गया, पूरे खर्चे अपनी अपनी जगह फिट हैं, मैं मज़ीद नहीं ले सकता, पहले ही मैं कर्ज़ा ले चुका हूँ, लिहाजा मैं मज़ीद और ज़्यादा ख़र्चा करने वाला नहीं हूँ। आप बोलते हैं नहीं भाई, बच्ची का मसला है, ज़िंदगी भर का मसला है, और 50 हज़ार कर्ज़ा देते थे हम लोग, ये 50 हज़ार रुपये ले लो और तुम 1.25 लाख रुपये वाला ले लो। तो मैं थोड़ी देर सोचता हूँ और फिर उसके बाद मैं बोलता हूँ हाँ ठीक है, अच्छा है, लाओ भाई ठीक है कर्ज़ा लाओ। और मैं कर्ज़ा लेके बजाय 60-70 हज़ार का ख़रीदने के 1.25 लाख रुपये वाला फर्नीचर ख़रीद लेता हूँ। आप अल्लाह के सामने अपनी हुजूरी का ख्याल रखते हुए बताइए कि मैं अपनी बेटी को ये खुशी से दे रहा हूँ, मैं अपनी बेटी को खुशी से दे रहा हूँ। मालदार की बात मत करो मुझसे, सेठ की बात मत करो मुझसे, कोई हो वो है उसके पास, उसकी बात मत करो मुझसे, और गरीब चंदा मांगने वाले की भी बात मत करो मुझसे, मेरे जैसे मिडिल क्लास वाले की बात करो कि जो बमुश्किल 70 हज़ार लेके गया था अपनी बेटी के फर्नीचर के लिए, मगर चूंकि वो लोगों की निगाहों में नहीं जचेगा, इसलिए मैं मजीद पहले से ही मकरूज हूँ, मजीद कर्जा लेके 1.25 लाख रुपए का खरीद के लाता हूँ, और जिंदगी भर नहीं बोल सकता कि मैं बहुत मुश्किल से दिया। बोलता बोलेगा कभी? मैं तो कहता हूँ ये एक ऐसा जुल्म है मुआशरती कि अगर कोई औबाश और गुंडा हमसे माल वसूल करे तो हम 1000 लोगों के सामने उसकी शिकायत कर सकते हैं, मगर दामाद और समधावे वालों की गुंडागर्दी एक ऐसा जख्म है कि पूरी जिंदगी अपने सीने में दफन करना है उसको। अगर उसको बोलो तो बेटी की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। इसलिए मैं आपसे मौत दीवाना, मैंने शुरू में ही कहा कि भाई आप अमल की नीयत से सुनो, करना है करेंगे इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी कोई करोड़पति लखपति नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत अच्छे हाल में रखा है। मेरे पास अभी एक डॉक्टर साहब आए थे, वो उनकी भी बच्चे की शादी हुई, मुझसे बोलने लगे मैं माजरत चाहता हूँ आपको दावत नहीं दे सका। मैंने कहा कोई माजरत की ज़रूरत नहीं है, इन तकल्लुफात में मैं नहीं पड़ता। मैंने कहा मेरी बच्ची का भी अभी निकाह हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दो बेटों के निकाह हुए हैं, दो बेटियों के निकाह हुए हैं, ना मेरे बेटों के निकाह में बाहर से फर्नीचर आया ना मेरी बेटियों के निकाह में गया। और मेहर भी तगड़ा होना चाहिए, तो मेरे एक बेटे का निकाह हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह मेहर फातिमी 70 हज़ार के करीब बनता था, हमने 70 हज़ार रुपये नकद मेहर दी थी। और मैं कोई मतलब अपनी वो नहीं बताना चाह रहा हूँ कि नहीं है मेरे पास, मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि मेरे पास बहुत माल है, मुझे अमल करना था, अल्हम्दुलिल्लाह अमल किया। और अल्हम्दुलिल्लाह हैदराबाद में आपसे सच अर्ज कर रहा हूँ, एक दो नहीं सैकड़ों ऐसे निकाहों में शरीक हो चुका हूँ जिसमें पलंग बिस्तर फर्नीचर भी लड़का खुद तैयार करता है। मेरे तमाम भतीजों के तकरीबन निकाह ऐसे ही हैं, मेरे भांजों के निकाह ऐसे ही हैं, मेरे दोस्तों के निकाह ऐसे ही हैं। आप कहें तो मैं लाइन लगा दूंगा उन लोगों की जिन्होंने इस तरह से निकाह किया है। और आप ये जो कह रहे हैं खुशी से, ये धोखे की बात है, झूठ की बात है, ये मालदार के हक में सही हो सकती है मगर मिडिल क्लास वाले के हक में सही नहीं है, ये बात सही है। और एक बात जो आजकल कसरत से सुना रहा हूं कि आज भी किसी अरब मुल्क में, मेरी बात सुनो अच्छी तरह से, मैं गुलू नहीं कर रहा हूं, मुबालगा नहीं कर रहा हूं, हद से बढ़ के बात नहीं कर रहा हूं, आज भी किसी अरब मुल्क में किसी लड़की का बाप, चाहे वो अरब मुल्क सऊदीया हो, कुवैत हो, इमारात हो, दुबई हो, मालदार, चाहे वो यमन जैसा गरीब मुल्क हो, सुनिए कान खोल के, चाहे वो कोई मालदार अरब मुल्क हो या यमन जैसा गरीब मुल्क हो, किसी अरब मुल्क में लड़की का कोई बाप
अपनी बेटी की शादी में अपनी जेब का एक रियाल भी खर्च नहीं करता। नोट कर लो मेरी बात, मुबालगा नहीं कर रहा हूं मैं, मुबालगा नहीं कर रहा हूं, एक रियाल नहीं खर्च करता। जो लोग पूरी सूरत हाल से वाकिफ नहीं है, वो लोग बाज़ वक़्त बोलते नहीं मौलाना आपको नहीं मालूम सऊदीया में भी लड़की वालों के पास दावतां होते खाना होता, कैसा होता मालूम है आपको? 1,00,000 महर वसूल करते हैं तो 15,000-20,000 की दावतें करके 80,000-85,000 रियाल नेट बचा के लड़की रखती है अपने पास। समझ रहे हैं आप? कहाँ हैं आप? बेखबर हैं। 50,000 रियाल अगर महर तय हुआ तो 15,000 खर्च करके 35,000 रियाल लड़की बचा के अपने पास नकद रखती है, नेट रखती है। हजरत मौलाना खलील रहमान सज्जाद नुमानी साहब एक मरतबा तशरीफ लाए थे, मौलाना ने फरमाया कि बहुत सी लड़कियां जो गैर मुस्लिम हैं इस्लाम की तरफ मायल हैं अच्छे घरानों की हैं हमसे राबता रखती हैं, वो लड़कियां ये कहती हैं कि इस मुल्क के मुसलमान दूसरी खराबियां अपनी जगह पर है, अगर कम अज़ कम शादी के मामले में इस मुल्क के मुसलमान मुसलमान होते वाकई, यानी लड़की वालों पर कोई बोझ न डालते तो लाखों गैर मुस्लिम लड़कियां इस्लाम के दामन में पनाह लेने के लिए तैयार हैं। लेकिन मैं कहता हूं लाखों गैर मुस्लिम इस्लाम के दामन में क्या पनाह लेंगी, हमारी हजारों लड़कियां जाकर गैरों के दामन में बैठ रही हैं। और मैं अर्ज कर रहा हूं मेरे दोस्तों, बात कड़वी मत समझो, मैं सच्ची बात कह रहा हूं आपसे, जो लोग शादी के मामले में पुख्तगी से इस पर अमल नहीं करते, लड़की वालों को बोल के सताते हैं, बाज बगैर बोले सताते हैं। अभी जुमा में मैंने कहा बहुत पिस्तौल साइलेंट होता है उनका, गोली चलती है पता ही नहीं चलता, ये तो आवाज वालों से ज्यादा खतरनाक हैं, ये बोल के लेने वालों से ज्यादा खतरनाक हैं ये। हाँ कुछ पिस्तौल ऐसे होते हैं आवाज आती है गोली चलने की, कुछ ऐसे होते हैं यूं निकाल के मारो पता ही नहीं चलता। तो कुछ ऐसे सफेद पोश बजाहिर शरीफ कुछ नहीं बोल रहे, मेरे को भी आके बोल दे मौलाना दावत में आइए, मैं पूछता हूँ, मैं लड़के वालों से पूछता हूँ पहले, मैं बोलता हूँ मैं लड़की वालों से नहीं पूछूंगा भाई, लड़के वालों से पूछूंगा कैसा कर रहे हैं शादी, मौलाना कोई डिमांड नहीं करे हम लोग, मैं बोलता हूँ मैं बगैर डिमांड वालों कने नहीं जा रहा हूँ, आजकल डिमांड वालों कने जा रहा हूँ, आप डिमांड करना था फर्नीचर हम बनाएंगे क्यों नहीं करे आप। तो ये बाज़ लोग क्या बोलते, कुछ भी डिमांड नहीं करे, कुछ भी नहीं करे बोल के ऐसा साइलेंट पिस्तौल चलाते, वो बोलने वाले से भी बदतर होते ये लोग। और जो लोग ऐसे हैं, मैं फिर कह रहा हूं मैं यूं ही खाली तलखी की बात नहीं कर रहा हूं, मेरी उनसे गुजारिश है किसी मुसलमान लड़की के गैर मुस्लिम के साथ जाने पर अफसोस का ड्रामा मत कीजिए, आप बैठ के तमाशा देखते रहिए, आपको अफसोस करने की कोई जरूरत नहीं है। और जो मुसलमान लड़का भी किसी गैर मुस्लिम के साथ किसी लड़की को देख के गुस्से में बेकाबू होता है, वो अपना जायजा ले, अगर वो शादी मर्द की तरह कर रहा है, मर्द मुसलमान की तरह कर रहा है, तो फिर उसको हक है इसका कि वो गैर मुस्लिम के साथ किसी लड़की को देखे तो उसे गुस्सा आए, वरना वो बेगैरत है, उसे गैरत दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। तुम मर्द हो मुसलमान हो, अगर वैसी शादी तुम कर रहे हो तब तुम्हें गुस्सा आना चाहिए, वरना तुम्हारा गुस्सा बेकार है। और जो लोग अमल नहीं कर रहे मैं उनसे कहता हूं आप अफसोस मत कीजिए, क्यों ढोंग कर रहे हैं भाई आप, क्यों ड्रामा कर रहे हैं आप अफसोस का, आप तो सारा हिंदुआना तरीके पर चल रहे हैं, आप बैठ के तमाशा देखते रहिए, आपको अफसोस करने की कोई जरूरत नहीं। तो मेरे दोस्तों अमल करो मजबूती से, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत नमूने अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास हैदराबाद में अतराफ़ व अकनाफ में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मजबूती से इसके ऊपर अमल, कि भाई शादी में लड़की वालों के पास खाने के लिए बहुत महदूद तादाद में लोग जाएंगे, कम से कम उन पे बोझ ना पड़े। और फर्नीचर लड़के, ये अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बहुत सारे निकाह हो रहे हैं, वरना खुशी के नाम पर जो सूरत हाल चल रही है वो सूरत हाल अच्छी नहीं है, और उससे मुआशरे की इस्लाह होने वाली नहीं है।
और आपके ये जो असबाब मैंने हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्ला साहब की बातों की रोशनी में जो अर्ज़ किया कि शादियों का महंगा और दुश्वार होना ये सबब है, इस सबब का आप इलाज करना चाहते हैं तो आपको ये करना है। और अगर आप खाली जलसे में बैठ के सुन के चले जाते हैं तो फिर ऐसे बैठने सुनने से कुछ हल होने वाला नहीं है, बीमारी दूर होने वाली नहीं है। बस अल्लाह ताला मुझे आपको सबको तौफीक-ए-अमल नसीब फरमाए। और काफ़ी वक्त हो गया है, एक बात नमाज के मुतालिक थोड़ी सी अर्ज़ करने को जी चाह रहा है। भाई देखो, मस्जिदें तो बहुत बन रही हैं, नमाज नहीं बन रही, नमाज नहीं बन, नमाज बनाओ मेरे दोस्त। मस्जिदें शानदार होने से नमाज शानदार नहीं होती, फानूस लगा हुआ होने से नमाज की कीमत नहीं बढ़ती, संगमरमर से नमाज की कीमत नहीं बढ़ती, कालीन और कारपेट से नमाज की कीमत नहीं बढ़ती। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से तशरीफ़ ले जाने तक भी मस्जिद छप्पर की थी, पानी टपकता था, नीचे पत्थर भी नहीं था, मिट्टी थी जो गीली हो जाती थी, सजदा करते तो पेशानी पे कीचड़ लग जाती थी, मगर नमाज थी उनके पास। आज मस्जिदें शानदार हैं मगर नमाज नहीं है, नमाज नहीं, नमाज बनाओ, नमाज उम्दा पढ़ो, नमाज अच्छी पढ़ो, जो सुन्नतें हैं उनका एहतमाम, जो दुआएं हैं उनका एहतमाम। भाई नमाज के ज़्यादा तफसील का मौका नहीं है, बस एक दो मिनट में अर्ज़ करना है, सूरह फातिहा में भी दुआ है और नमाज के सबसे अखीर में भी दुआ है, बहुत कीमती वक्त है वो दुआ की कबूलियत का है। मगर हमारी नमाज कैसी है मालूम है आपको? اللهم صل على محمد اللهم بارك على محمد انك حميد مجيد اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته। नमाज है, दुआ है, दुआ ऐसे होती है। बाज़ वक़्त नमाज के बाद तौफीक हुई, बिलखुसूस कुछ हालात रहे तो उस वक़्त तो बड़े एहतमाम से दुआ मांगते हुए नजर आते हैं। भाई सलाम फेरने से पहले दुआ नहीं थी वो? اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم। اے اللہ میں نے اپنے آپ پر ظلم کیا, بہت ظلم کیا, آپ کے سوا کوئی گناہوں کو نہیں بخش سکتا, بس آپ میری مغفرت فرما دیجئے, مجھ پر رحم فرما دیجئے, آپ بہت بخشنے والے بہت رحم فرمانے والے ہیں۔ ہم نے دعا کی کیفیت سے دعا مانگی ہے, سوچ لیں, ہم اتنی نماز پڑھ رہے ہیں, روزانہ پانچ وقت کی ماشاء اللہ پڑھ رہے ہیں, اور اللہ میاں کے پاس ہم تو سنتے رہتے ہیں قیامت کے دن اعمال کی گنتی ہوگی, وزن ہوگا, گنتی ہوگی یا وزن؟ وزن اللہ کے پاس کوانٹیٹی نہیں دیکھی جاتی, کوالٹی دیکھی جاتی ہے, کوالٹی دیکھی جاتی ہے اللہ کے پاس۔ نماز کی کوالٹی بڑھاؤ, دعا کا اہتمام, خشوع کا اہتمام, تعدیل ارکان کا اہتمام, نماز سنت کے موافق ہو, نماز اہم چیز ہے۔ نماز اگر صحیح ہے تو پھر سارا دین صحیح ہے, نماز ہی صحیح نہیں ہے تو دین کیسا صحیح ہوگا۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے۔ میرے شیخ حضرت حکیم کلیم اللہ صاحب دامت برکاتہم حضرت سے کل میں نے کہا کہ حضرت سفر پہ جا رہا ہوں, حضرت نے دعائیں بھی دیں, حضرت نے فرمایا کہ بھائی لوگوں کو بتاؤ کہ بھائی اللہ سے ڈرو, گناہوں سے بچو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو۔ اللہ والوں کا پیغام آپ کو پہنچا رہا ہوں, یہ امت گناہ چھوڑنے تیار نہیں, اور اگر گناہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے تو پھر اللہ کا عذاب نہیں ٹل سکتا۔ اللہ کے عذاب سے بچنا ہے, اللہ کی نافرمانی چھوڑ۔ حضرت کے پاس ہی کچھ قریشی آئے, حضرت کاروبار خراب ہو گیا, سارا کاروبار ہم سے لے کے وہ خود کر رہے ہیں, بڑے گوشت کا کاروبار بھی وہ کر رہے ہیں, انہوں نے نہیں چھوڑا کاروبار, ان کا سامنے ایک منہ ہے پیچھے ایک رخ ہے ان کا, پوری دنیا میں ایکسپورٹ کر رہے ہیں, ہم سے لے لیا, مگر ہمارے گناہوں کی نحوست ہے۔ حضرت کے پاس آئے, ہاتھوں میں انگوٹھیاں سونے کی, گلے میں سونے کی زنجیریں, حضرت نے فرمایا اللہ کی نافرمانی کر رہے ہو, اللہ کا عذاب نہیں آئے گا تو اور کیا ہوگا۔ تو غرض زندگی کے جس شعبے میں بھی ہم ہیں, ہم اللہ کی فرما برداری کریں, نافرمانی سے بچیں, گناہ کو چھوڑیں, توبہ کریں, اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں, اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے, اپنے کرم سے, اپنے نیک محبوب مقبول بندوں کے طفیل میں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی تقوی کی دولت سے سرفراز فرمائے, تقوی اور طاعت والی زندگی نصیب فرمائے۔ عمر کا جو حصہ ہمارا غفلت اور معصیت میں گزر گیا اللہ معاف فرما دے, جو باقی ہے تقوی اور طاعت والی زندگی اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔